हेलो गाइस, आज मैं आपको अपनी स्मार्ट वॉच दिखाने वाला हूँ जो मेरी स्मार्ट वॉच 24 अगस्त को आ चुकी है। चलिए मैं आज आपको अपनी स्मार्ट वॉच दिखाने जा रहा हूँ। वो स्मार्ट वॉच की रेट भी मैं लास्ट में आपको बता दूँगा। चलिए चलते हैं दोस्तों, ये रही वो मेरी स्मार्ट वॉच। अब मैं आपको इसको सिस्टम दिखाता हूँ। ये मैंने इसको ओपन किया, फिर मैंने इसको टिप किया, फिर इसमें बहुत सारे कलर्स आ रहे हैं। मैं इसको इधर से ऐसे भी चेंज कर सकता हूँ, आप देख सकते हैं। आपको ये भी सिस्टम कैसा लगा? अच्छा लगा तो कमेंट कर दीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं। उसके बाद हम इसको ऐसे कर लेंगे। ये देखिए, ये आप इसमें ब्लड चेक करेंगे और उसमें इधर सिस्टम्स है, वॉकी मोड भी है, इसमें कॉल कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे मोड्स है, आप देख सकते हैं। अब हम लोग इसमें एक गेम भी है, इसमें सारे सिस्टम है। इसमें फ्लैश लाइट भी है, ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए फ्लैश लाइट। अब हम लोग इसको गेम दिखा देते हैं। गेम, ये देखिए दोस्तों गेम, ये देखिए गेम। एक ये गेम है हमारे पास, एक ये गेम है हमारे पास, और मेरा फेवरेट गेम ये है। इसे हम लोग ऐसे प्ले कर देंगे, फिर इसको ऐसे, फिर इसमें हम लोग ऐसे खेलना है हम लोग को। आपको कैसी लगी मेरी स्मार्ट वॉच कमेंट करके बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और दोस्तों, इस स्मार्ट वॉच की रेट है 7,500 रुपये। ये बोट कंपनी की है। आपको भी चाहिए तो ये फ्लिपकार्ट से आप ऑर्डर कर सकते हैं। बाय।